अस्सलामुअलैकुम, वेलकम न्यू वीडियो। मैं हूं फ़रहान और आप देख रहे हैं फ़रहान भट्ट यूट्यूब चैनल। आज लालू खेत आए हैं तो आज मंडी लगनी दी भी नहीं है लालू खेत में। ये आप देख सकते हैं, बिल्कुल मंडी लगी हुई नहीं, तो ये हालात हैं। तो आज तो वीडियो बना नहीं पाया क्योंकि बंदे बिल्कुल थे ही नहीं, मना कर दिया था बनाने से भी। तो ये देख सकते हैं आप, थोड़ी सी मार्केट खुली हुई है, बस ये है कि बस आज वीडियो बना नहीं पाया। तो ये कि मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।